दौड़ती एम्बुलेंस के आगे बंदर अपना शॉपिंग कार्ट धक्का देकर उसे रोक देता है। वह एम्बुलेंस का दरवाजा पकड़कर जोर से शोर मचाते हुए डॉक्टर को मुसीबत का इशारा देता है। डॉक्टर तुरंत बाहर आता है तो बंदर उसका हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए आगे ले जाता है। डॉक्टर उसके पीछे पीछे दौड़ता है। सामने एक कमजोर बीमार बंदर बेहोश पड़ा मिलता है। से डॉक्टर घुटनों के बल बैठकर स्टेथोस्कोप से उसकी सांस और दिल की धड़कन चेक करता है। तभी एक महिला डॉक्टर भी आ जाती है और दोनों मिलकर उसे स्ट्रेचर पर लिटाते हैं। स्ट्रेचर खींचते हुए वे उसे एम्बुलेंस तक ले जाते हैं और इलाज शुरू करते हैं। कुछ देर बाद बंदर पूरी तरह ठीक हो जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं